Hello, friends. I'm Shreya and I'm again here with a short and beautiful story. Today, I'm going to translate the story again from English to Hindi. So, the title of our story is How Munya Found Gold. The meaning of the title is मुनिया ने कैसे सोना ढूंढा. So, let's begin and let's see what happens in this story. सो फ्रेंड्स, ये हमारी छोटी सी चिड़िया है जिसका नाम मुनिया है और इसी के ऊपर हमारी कहानी आधारित है. तो चलिए देखते हैं. मुनिया अ टाइनी बर्ड. मुनिया एक छोटी सी चिड़िया. लिव्ड इन अ बिग ट्री. रहती थी एक बड़े से पेड़ में. मुनिया एक छोटी सी चिड़िया एक बड़े से पेड़ में रहती थी. वंस ड्यूरिंग द मॉनसून. एक बार मॉनसून के दौरान इट रेन्ड फॉर मैनी डेज. बहुत दिनों तक बारिश हुई. एंड मुनिया वॉज नॉट एबल टू लीव हर ट्री. और मुनिया अपने पेड़ को छोड़ने की हालत में नहीं थी. एक बार मॉनसून के दौरान बहुत बारिश हुई और मुनिया अपने पेड़ को छोड़ने की हालत में नहीं थी. शी वॉज वेट. वह भीगी हुई थी. एंड शी वॉज हंग्री. और वह भूखी भी थी. When the rain stopped. जब बारिश रुक गई and the sun broke through the clouds. और सूरज बादलों को तोड़ते हुए बाहर आया. A beautiful rainbow spanned the sky. एक सुंदर इंद्रधनुष आसमान में फैल गया. एक सुंदर रेनबो आसमान में फैल गया. मुनिया फ्लू इनटू द गार्डन. मुनिया गार्डन में उड़ी. अ राइप गोल्डन चेरी ले ऑन द ग्राउंड. एक पकी सुनहरी चेरी जमीन पर गिरी हुई थी. पिकिंग इट अप शी सेट ऑफ टू लुक फॉर अ ड्राई प्लेस टू ईट इट. उसे उठाते हुए वह देखने लगी. क्या देखने लगी? एक सूखी जगह उस चेरी को खाने के लिए. वह एक सूखी जगह ढूंढ रही थी उस चेरी को खाने के लिए. मुनिया फ्लू ओवर फील्ड्स. मुनिया खेतों के ऊपर से उड़ी. एंड इन एंड आउट ऑफ ट्रीज. और पेड़ों के अंदर बाहर भी उड़ी. एट लास्ट आखिर में शी फाउंड अ बेयर. उसे एक नंगी ड्राई ब्रांच एंड पर्च्ड ऑन इट. आखिर में उसे एक नंगी सूखी टहनी मिली और वह उस पर बैठ गई. द ब्लू स्काई. वो नीला आसमान. सन एंड ब्यूटिफुल रेनबो फिल्ड हर हार्ट विथ जॉय. नीला आसमान, सूरज और सुंदर इंद्रधनुष उसके मन को खुशी से भर देता है. मुनिया forgot her hunger and began to sing. मुनिया अपनी भूख को भूल जाती है और गाना गाना शुरू कर देती है. No sooner did Munya open her beak to sing than the cherry dropped down on the ground. जैसे ही मुनिया ने गाने के लिए अपनी चोंच खोली, वैसे ही चेरी उसकी चोंच से जमीन पर गिर गई. मुनिया immediately flew down to get the fruit. मुनिया तुरंत ही नीचे उड़ी वह फल लेने के लिए. बट अलास द फ्रूट वॉज nowhere in sight. लेकिन अफसोस वह फल अब मुनिया को नज़र नहीं आ रहा था. मुनिया लुक्ड एवरीवेयर. मुनिया ने हर जगह देखा. बट कुड नॉट फाइंड इट. लेकिन वह उसे नहीं ढूंढ पाई. द हैवी रेन्स हैड मेड द अर्थ सॉफ्ट. भारी बारिश ने धरती को नरम बना दिया था. एंड द चेरी वॉज बरीड डीप इन द मड. और वो चेरी कीचड़ में नीचे दब गई थी. मुनिया वॉज नॉट वन टू फॉरगेट. मुनिया भूलने वाली नहीं थी. मुनिया वह चेरी भूलने वाली नहीं थी. She found another cherry to fill her stomach, but every day she would return to the old branch to look for the cherry she had lost.
उसे एक और चेरी मिल गई अपना पेट भरने के लिए, लेकिन हर दिन वह उस पुरानी शाखा के पास आती थी वह चेरी ढूंढने जो उससे खो गई थी, जो मुनिया ने खो दी थी। One morning, she saw a tiny sapling sprouting out of the earth where she had dropped the cherry. एक सुबह उसने देखा एक छोटा सा पौधा धरती से अंकुरित होकर बाहर आ रहा था, जहाँ पर उसने अपनी चेरी गिराई थी। Munia liked the little plant and came every day to keep an eye on it. मुनिया को वह नन्हा पौधा पसंद आ गया था और वह हर दिन उस पर नज़र रखने के लिए आया करती थी। A few days later, कुछ दिनों बाद, a rabbit passing by saw the tiny plant. कुछ दिनों बाद एक खरगोश वहाँ से गुजर रहा था। उसने वह छोटा पौधा देख लिया। Many animals love to eat fresh green leaves. बहुत सारे जानवरों को अच्छा लगता है खाना ताज़ी हरी पत्तियाँ। बहुत सारे जानवरों को ताज़ी हरी पत्तियाँ खाना अच्छा लगता है। The rabbit's mouth began to water. खरगोश के मुंह से पानी आने लगा। Munia knew that if a plant loses its leaves, it cannot take in the sunshine and will soon wither away and die. मुनिया जानती थी कि अगर एक पौधा अपनी पत्तियां खो देता है तो वह धूप की गर्मी को नहीं सह सकता और जल्दी ही सूख कर मर जाएगा। इसलिए when the rabbit tried to nibble the leaves, जब खरगोश ने पौधे की पत्तियों को कुतरना चाहा, मुनिया angrily frightened it away. मुनिया ने गुस्से से उसे डराकर भगा दिया। Then one day a fawn came and sniffed at the plant. फिर एक दिन एक हिरन का बच्चा आया और उसने उस पौधे को सूंघ लिया। Just as it was about to eat the leaves, जैसे ही वह पौधे की पत्तियों को खाने ही वाला था, मुनिया flew down and scolded it. मुनिया नीचे उड़ी और उसे डांट दी। The fawn ran away. हिरन का बच्चा दूर भाग गया। मुनिया was worried about her plant. मुनिया अपने पौधे के बारे में दुखी थी, वह चिंतित थी। वरीड मतलब चिंतित। She wanted to protect it. वह क्या चाहती थी? वह उस पौधे की रक्षा करना चाहती थी, उसकी सुरक्षा करना चाहती थी। She collected twigs and grass and built a wall round it. उसने छोटी टहनियाँ इकट्ठा की, उसने सूखी घास इकट्ठा की और उस पौधे के चारों तरफ एक दीवार बना दी। One night there was a dust storm. एक रात वहाँ धूल भरी आंधी आई। The twigs and grass were blown away. वो छोटी टहनियाँ और वो घास उड़कर दूर चले गए थे। Hiding behind a big stone, एक बड़े से पत्थर के पीछे छुपते हुए, Munia watched helplessly as the tender plant swayed and bent with the wind. एक बड़े से पत्थर के पीछे छुपते हुए मुनिया मजबूर होकर देखती रही कि वो नाजुक पौधा कैसे हवा के साथ हिल रहा था और मुड़ रहा था। The next morning, Munia called all her friends. अगली सुबह मुनिया ने अपने सभी दोस्तों को बुलाया। They decided to build a much stronger wall and protect the plant from the strong winds. उन्होंने डिसाइड किया कि वह एक मजबूत दीवार बनाएंगे जो उस पौधे को बचाएगी तेज हवा के झोंके से, and rains that could pull it out from its roots before the roots had got a firm grip in the ground. और बारिश से जो उसे अपनी जड़ों से उखाड़ सकती थी, उसके पहले कि वो जड़ें
मिट्टी में एक मजबूत पकड़ बना लेती। नाउ मुनिया वॉज हैप्पी। अब मुनिया खुश थी। द प्लांट वॉज सेफ। वह पौधा अब सुरक्षित था। मुनिया केम विथ हर फ्रेंड्स एंड प्लेड अराउंड इट। मुनिया अपने दोस्तों के साथ आया करती थी और उस पौधे के आसपास खेला करती थी। इन अ फ्यू ईयर्स, कुछ सालों में, द लिटिल सैपलिंग ग्रू इनटू अ हेल्दी प्लांट। कुछ सालों में वह छोटा पौधा एक स्वस्थ पौधे में बदल गया। एंड द प्लांट इनटू अ बिग ट्री फुल ऑफ ग्रीन लीव्स। और वह स्वस्थ पौधा एक बड़े विशाल पेड़ में बदल गया जो हरी पत्तियों से ढका हुआ था। एंड वन स्प्रिंग, और एक बसंत ऋतु में, मुनिया सॉ दैट द ट्री वॉज कवर्ड विथ लवली वाइट एंड पिंक फ्लावर्स। एक बसंत ऋतु में मुनिया ने देखा कि वह पेड़ ढका हुआ था प्यारे सफ़ेद और गुलाबी फूलों से। वह पेड़ प्यारे सफ़ेद और गुलाबी फूलों से ढका हुआ था। बीज डांस्ड एंड प्लेड अमंग द फ्लावर्स। मधुमक्खियाँ उन फूलों के आसपास नाच रही थी और खेल रही थी और उस फूल का रस पी रही थी, रस चूस रही थी। A few weeks later, to Munia's surprise, the flowers turned into delicious golden cherries, just like the cherry she had lost. कुछ हफ्तों बाद मुनिया चौंक गई थी कि वो फूल बदल गए थे स्वादिष्ट सुनहरी चेरीज में। जस्ट लाइक द चेरी, उसी चेरी की तरह शी हैड लॉस्ट, जो उसने खो दी थी। उसी चेरी की तरह जो मुनिया ने खो दी थी। मुनिया वॉज ओवरजॉयड। मुनिया बहुत ज़्यादा खुश थी। मुनिया कॉल्ड हर फ्रेंड्स। मुनिया ने अपने दोस्तों को बुलाया। देयर वर इनफ डिलिशियस चेरीज फॉर ऑल ऑफ देम। वहाँ पर पर्याप्त स्वादिष्ट चेरीज थी उन सभी के लिए। वहाँ पर पर्याप्त स्वादिष्ट चेरीज थी उन सभी के लिए। द ट्री वुड बी देयर होम। वह पेड़ उनका घर हो सकता था, वह पेड़ उनका घर बन सकता था। इट वुड शेड देम। वह उन्हें छाया देता। द हॉट समर सन एंड हैवी मॉनसून रेन। वह उन्हें छाया देता गरम सूरज से और भारी मॉनसून की बारिश से। दस, इसी तरह, had मुनिया फाउंड समथिंग मोर प्रेशियस देन गोल्ड। इसी तरह मुनिया को कुछ ऐसा मिला, मुनिया ने कुछ ऐसा ढूंढा जो उसके लिए सोने से भी ज़्यादा कीमती था। Thank you, and please like, subscribe and share my video, and please visit me again. Bye.